तो दोस्तों आज हमारे पास देखो ट्रक हैं, बहुत सारे ट्रक हैं और ये है हमारा लकड़ी का ट्रक। और इधर से देखो कितने सारे ट्रक आ रहे हैं और इधर से भी हमारा एक ट्रक जा रहा है। तो देखेंगे बीच में ये कैसे पार होते हैं, तो बहुत ही मज़ा आने वाला है। और तो जल्दी से शुरू करते हैं। तो चलिए हम इसे ले चलते हैं। और ये हमारा ट्रक देखो इधर से जा रहा है और ये वाला हमारा ट्रक देखो इधर से आएगा। और लकड़ी का पुल हमारा बहुत ही ज़्यादा पतला है। तो चलिए शुरू करते हैं। धीरे धीरे से ड्रिन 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 ड्रिन, अरे ड्रिन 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 ड्रिन। अरे ये तो नहीं खींच नहीं पा रहा है। अरे वो नो, वो देखो देखो देखो। और हम खींचते हैं इसे दोबारा से ड्रिन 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 ड्रिन। ये क्या, ये तो ट्रक हमारा उठ गया। ओ नो, धीरे से हम दोबारा से स्टार्ट करते हैं। तो देखो हमारा जो है आधा ट्रैक पे आ गया है और इधर हमारा एक ट्रक और है इसमें जिसमें माल लोड है, मोटू पतलू है, क्रेन भी है, कई सारे हैं। तो चलिए हम इसे इधर से ले जाते हैं। ड्रिन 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 ड्रिन। ये क्या, ये क्या, अरे ये तो उठ रहा है। ओह नो, तो चलिए आराम से ले चलते हैं। ड्रिन ड्रिन। और देखो उधर से वो आ रहा है। तो अब क्या करेंगे हम? तो चलिए एक सवारी को बैग होना पड़ेगा, तो हम इसे बैग करते हैं। तो चलिए इससे धक्का लगाते हैं। तो चलिए ड्रिन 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 ड्रिन। अरे ये क्या, ओ नो, ये तो पीछे आ गया। तो चलिए दोबारा से एक बार कोशिश और करते हैं। ड्रिन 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 ड्रिन। अरे ओ नो, ये क्या, ये तो बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो गया, हमारा सारा सामान गिर गया। और ये जो है देखो ट्रक ख़राब हो गया हमारा। ये देखो ये ट्रक हमारा ख़राब हो गया है, तो हम इसे सही करवाने ले जाते हैं। हमारा बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया। चलिए कोई बात नहीं, हम दोबारा से इसे ट्राई करेंगे। पहले हम इसे संभलवाने ले जाते हैं। तो ये देखो हमारा तेल वाला टैंकर था जो कि इसी पुल से जाना था। जो और ये है हमारा ट्रैक्टर ट्रॉली, ये भी हमारा इसी पुल से जाना था। तो चलिए पहले हम इसे सही करवाते हैं। इसमें भी माल लोड है, बहुत ज़्यादा माल लोड है। तो चलिए कोई बात नहीं, हमारे मोटू पतलू इधर गिर गए हैं।